जिल्ह्यातील तालुका गोरेगाव येथे जयसंघर्ष वाहन चालक मालक संघटना महाराष्ट्र राज्य यांच्याकडून जाहीर निषेध विरोधात पूर्ण तालुक्यातील ड्रायव्हर उपस्थित होते दगरा। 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 वोट चाल का जागा हो। हो। जुर्माना किया है जो भी सात लाख रुपए दस लाख रुपए सात लाख रुपए ड्राइवर तो भर नहीं पाएगा ठीक है सात लाख रुपए भर नहीं पाएगा एक तो या तो फिर सात लाख रुपए जुर्माना भरेगा या तो फिर उसको जेल है या तो जेल चले गया या तो जुर्माना नहीं भरा जेल चले गया तो उसके परिवार का क्या होगा मैं यही बात बोलना चाहूंगा उसका एक तो परिवार सड़क पे आएगा या भीख मांगेगा और सबसे बड़ी बात इस... यह है कि गृह मंत्री अमित शाह जी ने यह कहा है कि एक्सीडेंट ये गलती से होता है आकस्मिक होता है और जब जो चीज़ गलती से हुई है उसके लिए दस साल की सज़ा और सात लाख का जुर्माना ये तो सरासर अन्याय है ये तो हिटलर से है जो चीज़ जानबूझ के होती है उसके लिए आप इतने सारे नियम जो बनाए हैं वो वहाँ तक ठीक है लेकिन जो चीज़ गलती से हुई है गलती से हो रही है जानबूझ के तो होती नहीं है उस चीज़ के लिए, लिए, लिए आप दस साल की सज़ा और सात लाख का जुर्माना कर रहे हो अगर यदि हमारे पास सात लाख रुपए होते तो हम ड्राइवरी नहीं करते और आप अमित शाह जी यही हमारा बोलना है कि हम ड्राइवर आपके साथ में हमेशा खड़े रहते हैं जब भी अगर कोई मुसीबत आती है चाहे कोरोना काल हो या चाहे कुछ भी हो हर समय मुसीबत के घड़ी में ये ड्राइवर भाई और सारे ड्राइवर भाई ही खड़े रहते हैं बाकी कोई खड़े नहीं रहते कोरोना काल में मरीजों को हमने हॉस्पिटल पहुंचाया, आज भी गांव में जब तबीयत खराब होती है तो मरीजों को हम बिना पैसे लिए छोड़ देते हैं इतनी सारी हम सेवाएँ मुफ्त में देने के बावजूद आज आप लोगों ने जो ये कानून बनाया है इस कानून से ड्राइवर सरासर मरे जा रहा है और मरने वाला है इसलिए हमारी ये मांगे है कि ये कायदा वापस लो और जल्द से जल्द लो वरना ये जो ड्राइवर हित में हो ड्राइवर में फैसला हो और सुरक्षा कायदा जल्द से जल्द लागू हो ड्राइवर को ले लागू हो और नहीं हुआ और इसके ऊपर आप एक्शन नहीं ले रहे तो फिर ये मोर्चा रहेगा चलता ही रहेगा रहे बनवा व्हिडिओ पाठवा व्हिडिओ आम्ही तुमच्या न्याय हक्कासाठी लढा देऊ ताज्या बातम्या व घडामोडींसाठी पाहत राहा फक्त महाराष्ट्र लाईव्ह न्यूज आजच आमच्या चॅनलला सबस्क्राइब करा शेअर करा कमेंट करा आणि हो बेल आयकॉन दबायला विसरू नका जय महाराष्ट्र